अमेरिका क्या कहता था? ये जानवर इतने गुस्से में थे कि एक दिन में बुर्ज खलीफा से ऊंचा बिल्डिंग बनाने लगा। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? और ये ऑक्टोपस एक हाथ से सीमेंट लगाता और दूसरे हाथों से ईंटें रख देता। इधर ये कुत्ता आज कमाएगा तो कल बैठकर खाएगा। और इधर दोनों मजदूर एक ही औजार से काम चलाता। फिर ये दोनों कुत्ते मसाला डालने लगा, तभी मशीन। फिर ये कुत्ता लेकर जाने लगा। हमारा घर, हमारा द्वार, हमारा। फिर ये हरामी कुत्ते काम चोरी करता है। फिर ये चुरकुट कुत्ता काम के समय सो रहा है। लेवल सबके निकलेंगे। और ये कुत्ता सोते सोते